दोस्तों बच्चों, देखिए आज चले गए मज़ेदार वीडियो आप सभी के लिए। देखो कितनी बड़ी बड़ी गाड़ी जो कि जीसीबी है, जीसीबी जो पलट चुकी है। और मैं आज एक छोटी सी गाड़ी दिख रही है ना आपको, छोटी सी गाड़ी से इन सारी जीसीबी को उठाऊंगा। देखिए कैसे उठती है। पलटी हुई गाड़ी को मैं सीधा करने वाला हूँ। देखिए मैं सीधा करता हूँ और छोटी सी गाड़ी गई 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 जाती है। ओ भाई बुड़ुम बुड़ुम करके इसने सारी गाड़ी उठाई। अब इसको लगा देते हैं अलग से, तो अलग से लगा देते हैं जो कि गिरे मत। क्या साइड से लगा दी पार्किंग में। अब दूसरी वाली गाड़ी को उठाते हैं, अपनी गाड़ी स्टार्ट करते हैं, चल जाते हैं। ओ भाई ओ भाई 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 मौज आ रही है। ओ भाई ओ भाई ओ भाई क्या मजे हैं यार। इसको भी उठा दिया, इसको भी पार्किंग में लगाते हैं, इसको अलग रख के इसको ओ भाई पार्किंग में लगाते हैं। वहीं पे हमारी दो गाड़ी उठ चुकी हैं। देखिए दो गाड़ी उठ चुकी हैं। अब तीसरी वाली है, तीसरी वाली हमारी जीसी है, उसको उठाना है। ओ भाई वहीं पे पड़ती है इसमें तो भाई हमारी पार्किंग में पड़ेगी। कितना पावर है इसमें। छोटी सी गाड़ी, छोटी गाड़ी हमारी जाएगी जाएगी जाएगी। अब तीसरी वाली गाड़ी, चौथी वाली गाड़ी को उठाएगी। अब देखते हैं कैसे उठाते हैं। ओ भाई ओ भाई ओ भाई ये भी उठ गई, ये भी उठ गई। अब सारी गाड़ियों को लगातार उठाते हैं कि हमको टाइम ना लगे। ये भी उठाएंगे। अब जीसीबी हो गई हमारी, एक जीसीबी भी है, जीसीबी को उठाने जाते हैं। ओ भाई जीसीबी तो टंकी आ गई यार, कितना पावर है इस छोटी गाड़ी। उसको मत मार यार, इसमें हेल्प की, उसी को मारना है यार। छोटे बच्चों की तरह मारते हैं, छोटे बच्चों को बड़े मारते हैं भाई। क्या बच्चों ऐसा करना चाहिए? नहीं करना चाहिए। क्या यार क्या नाइंसाफ़ी है। इसको उठा लिया उसने भी, छोटा सा बन गया। उसी ने हेल्प की, उसको मारने लग गया यार। तू रुक, नहीं बताएगा जीसी कैसे उठाएंगे। ये सारी गाड़ियों को रख के ले जाएगी जीसी। अब बहुत पावरफुल जीसी आ गई है यार। कहाँ से गुस्सा आ गया था इसको जीसी को? नहीं यार आगे रखते हैं, आगे रखते हैं। छोटी वाली गाड़ी को कहाँ रखेंगे? छोटी वाली गाड़ी, ओ भाई छोटी वाली गाड़ी में रखे। अब हम इसको पार्किंग में लगाएंगे। पार्किंग में लगाने के लिए देखिए हमें बहुत मकसद करनी पड़ रही है भाई। उठा उठा के ले जाना पड़ रहा है गाड़ी को यार। अब हमारी गाड़ी पार्किंग में लग गई है। ओ भाई कितनी पावरफुल जीसीबी इधर होती है यार, जिसने हेल्प की छोटे वाले को मार दिया भाई।